नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम गोविंद कुमार है। जेके टेक वीडियोस में आपका फिर से स्वागत है। आज हम लोग थोड़ा साउंड टेस्ट करेंगे जो कि HTC U12 प्लस के बारे में मैं बताऊंगा आपको। उसके बाद थोड़ा बहुत आपको इन्फॉर्मेशन भी दूंगा और उसके बारे में आपको थोड़े बहुत साउंड्स के बारे में बताऊंगा, उसका साउंड्स की क्वालिटी में क्या फ़र्क है, कुछ के फ़ायदे है, कुछ नुकसान है, वो सब मैं आपको बता दूंगा। ठीक है, आप देख सकते हैं मोबाइल, आप देख सकते हैं HTC का U12 मोबाइल यही है। इसमें स्पेसिफिक जो है डिज़ाइन आप उसको भी देख सकते हैं, क्लियर आपको दिख रहा है उसमें। अब उसके साउंड्स के बारे में थोड़ा देख लेते हैं। आवाज़, इसका साउंड है, ठीक है। आपने इसका साउंड देख लिया, इसका साउंड अच्छा है और इस मोबाइल के बारे में बहुत से अच्छी अच्छी क्वालिटीज़ और भी है। आप देख लीजिए, इसके और अच्छे साउंड देख लीजिए, इसके फुल साउंडिंग पे कैसे होते हैं मोबाइल। तो हम लोग इसका साउंड टेस्ट कर चुके हैं। अब आप इसको मैं इसके आपको इसके बारे में थोड़ा बहुत इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ। एक्चुअल में मोबाइल में फीचर्स क्या क्या है, जो कि नॉर्मली 6 GB रैम पे मोबाइल अवेलेबल है। 64 एंड 128 GB तक इसके स्टोरेज है, जो कि 64 में लोगे तो भी आपको अच्छे रेट में मिल जाएंगे और 164 थोड़ा सा महंगा पड़ेगा। लेकिन हाँ, इसका बैटरी बैकअप आपको जो है बैटरी पैकेज वो मेरे को इतना पसंद नहीं है, क्योंकि मैंने लास्ट टाइम जो वीडियो डाले थे उसके हिसाब से इसका बैटरी बैक बहुत ही कम है। लेकिन हाँ, ब्रांड HTC ब्रांड है, इसलिए मोबाइल आपको थोड़ा पसंद आएगा, क्योंकि हाथ में रखने में कुछ ना कुछ तो मोबाइल में लगता ही है कि हाँ भाई कुछ तो हाथ में लिया है। ठीक है, तो आप सजेस्ट है कि आप ये मोबाइल ले लीजिए, लेकिन कैसे आप सोच लीजिए, क्योंकि इसके बैटरी बैकअप 30,500 mAh पे ही है। आपको हमारा वीडियो अगर अच्छा लगा हो प्लीज़ इसे लाइक शेयर और सब्सक्राइब एक बार कर दीजिएगा। थैंक यू सो मच।